अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं रेसिपी लेकर आई हूँ अचार गोश्त की, चिकन के अचार गोश्त की। तो उसके लिए मैंने आधा किलो चिकन ली है और आधा पाव मैंने दही लेके उसको मैंने फेंट लिया है अच्छी तरह। 1 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। साबुत गरम मसालों में मैंने एक मोटी इलायची, 10 से 12 अदद काली गोल मिर्चें, 5-6 अदद लौंग और 2 अदद मैंने दालचीनी के दाने लिए। और मैंने यहाँ 2 टेबल स्पून के करीब अचार मसाला लिया है। ये किसी भी कंपनी का आप लोग ले सकते हैं। और 1 टेबल स्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर, 1 टेबल स्पून सॉल्ट, 1 टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्च। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ एक डिश ले ली, इसके अंदर मैं सारे स्पाइसेस ऐड कर दूँगी। कुटी हुई लाल मिर्च और हल्दी पाउडर, ज़ीरा पाउडर, सॉल्ट, अचार मसाला, साबुत गरम मसाला, लहसुन अदरक का पेस्ट, साथ ही मैं इसमें दही शामिल कर दूँगी। और मैं यहाँ लास्ट में 1 टेबल स्पून के करीब नींबू का जूस ऐड करा है, मतलब नींबू का रस। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप लोग विनेगर भी ऐड कर सकते हैं। तो अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, एक पेस्ट सा बना लेंगे। फिर उसके बाद हम इसमें चिकन ऐड करके इसको अच्छी तरह से मैरिनेट कर लेंगे। तो मैं यहाँ चिकन ऐड कर रही हूँ इस मसाले में और अच्छी तरह से इसको मैं मैरिनेट कर लूँगी। चिकन ऐड करने के बाद इस तरह से हमने सारी चिकन ऐड करनी है और इसको अच्छी तरह से मसाला लगा के मैरिनेट कर लेना है। इस तरह मसाला लगाइएगा कि पूरा अच्छी तरह से इस पर कोटिंग हो जाए, इसके जो हर पार्ट पे इसके अच्छी तरह से मसाला लग जाए। तो यहाँ मैंने अच्छी तरह से मसाला लगा लिया है। अब मैं इसको 1 घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दूँगी सेट होने के लिए। तो यहाँ ये सेट हो गया है। 1 घंटे मैंने इसको फ्रीज़र में रख दिया था। तो देखें इसका लुक इस तरह से निकल कर आया है। इसमें थोड़ा सा पानी आ गया था, लेकिन मैंने इसको फिर बाद में मिक्स करके सही कर लिया था, क्योंकि दही अपना पानी छोड़ती है तो इसीलिए इसमें पानी आया हुआ था। तो अब मैंने यहाँ आधी 1 कटोरी में ऑयल लिया है, 5 अदद हरी मिर्चें लिए और थोड़ा सा हरा धनिया लेके, और मैंने 4 से 5 अदद टमाटर लिए। तो उसको मैंने क्यूब में कट कर लिया था अच्छी तरह, स्मॉल साइज़ की क्यूब में। फिर मैं एक पतीली ले रही हूँ, उसमें मैंने ऑयल ऐड करा है, साथ ही टमाटर ऐड कर दिए हैं। टमाटर को अच्छी तरह मुझे भूनना है इसमें, एक पेस्ट सा बना लेना है टमाटर का। भूनते भूनते इसके जो टमाटर है गल जाए और थोड़ा सा पेस्ट टाइप बन जाए। तो देखिए इसका अच्छा सा कलर भी निकल कर आ गया है टमाटर का। मैंने इसको भून लिया है काफ़ी अच्छे से। अब मैं इसके अंदर मैरिनेट किया हुआ मसाला और चिकन ऐड कर दूंगी। अब मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी टमाटर के साथ। फिर हम इसके अंदर 1 गिलास के बराबर पानी ऐड कर देंगे। मैंने उसी मसाले की डिश में पानी ऐड करके इसमें पतीली में ऐड कर दिया है। फिर उसके बाद हम इसको ढककर कम से कम 15 से 20 मिनट तक पकाएंगे। चिकन इतना पकाएंगे कि हमारी चिकन अच्छी तरह से गल जाए। तो यहाँ चिकन गल गई थी तकरीबन 15 मिनट के बाद। फिर मैंने इसके अंदर हरी मिर्च ऐड करने के बाद इसको काफ़ी अच्छी तरह से भून लिया था। अब मैं इसको सर्व करके दिखाती हूँ आपको। तो देख सकते हैं काफ़ी ज़बरदस्त बन के तैयार हुआ था ये, बहुत ही ज़बरदस्त। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और ट्राई करके अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब के पास वाले बेल आइकन को भी आप प्रेस कर दीजिएगा, इससे मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुँच जाएगी। तो मैंने यहाँ गार्निश के लिए थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करा है। अगर आपके पास अवेलेबल हो तो आप ऐड कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त बना था, आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए अब मैं चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।